हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं TNG न्यूज। तो हम अरे कब तक रे खुद की प्रमोशन के चाले चैनल के नाम के साथ न्यूज डाले तो हो जाता, और ये नीचे ब्रेकिंग न्यूज डाले तो हो जाता न्यूज चैनल। और क्या सुनता है? अरे बेइज्जती हो रही, चेंज कर लो। हेलो गाइस, आप देख रहे हैं TNG न्यूज। तो आज हम बात करने जा रहे तेरे को एक हैं। बार बोले तो सुनाई नहीं देता है? अरे इंसान है गधे का बच्चा है। तो नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं फ्यूज उड़ा देने वाली न्यूज। तो आज हम बात करेंगे फॉल्ट मेकर के बारे में, वो भी इच्छाओं के सहारे में। तो जिसका रोस्ट करने के लिए हूँ मैं बेकरार, उसका नाम है सैयद बशार। जिसका रोस्ट देख के आप नहीं होंगे सहमत, उसका नाम है मोहसिन अहमद। अब्बो तू बहुत उखाड़ा खामोश बैठ। ओवर कर दे रहा हूँ। मैं वरंगल डायरीज और बैगन वंश की सर का कर रहा हूँ राइमिंग। वाह वाह। क्या मैं वरंगल डायरीज और बैगन वंश की सर का कर रहा हूँ राइमिंग? कई को तो अपने हैदराबाद यूट्यूबरों की आदत है एक दूसरे की मारना। हाँ, कंटेंट मारना यार। अरे क्या हुआ रे? राइमिक्स नहीं हुआ? चल तो चलो मैं चेंज कर रहा हूँ मेरा कैरेक्टर। कई की बोलते बोला मेरा डायरेक्टर। नहीं हम फोन बैठ लो। तो गौर से देखे इस इंसान को, यही वो आदमी है जो 5 मिनट के एपिसोड को पूरा सीजन बनाकर डालता है। यही वो आदमी है जो बीट बॉक्सिंग के नाम पे पेन और पैड को बजाता है। यही वो आदमी है जो बिना चूल्हे के कुकिंग चैनल चलाता है। वेलकम देवी और सज्जना, आप सबका स्वागत है फॉल्ट मेकर कुकिंग में। यही वो आदमी है जो लोगों का रोस्ट करके इनको मैसेज करे बोलकर लोगों का काटता है। अपन टीबीबी का नाम लेके अपने घरों में राशन डालेंगे, समझ रहे ना? अरे लेकिन अपन परमिशन लेके करना पड़ता क्या है? क्या परमिशन लेते हम यहाँ? खाली बोल देना हाँ भाई हम उनसे परमिशन लिए, पब्लिक देख रही हो, खाली मुंह से बोल देने की रही। यही वो इंसान है जो तड़प तड़प कर बीट बॉक्सिंग करने की एक्टिंग करता है। यही वो इंसान है जो रैप के नाम पर पीछे बीजीएम लगाकर औरतों के वैसा साउंड लेता है। और वो कमेंटों में गालियां क्या दे रहा है? गालियां देना तेरे को चाहता समझ रहा। सुन रहे पट्टे ना लिखे, मोहब्बत से बोल रहा हूँ, आप जेरे नाक के बाल हैं, कॉल पे रेट बोलो आपके घंटे के हिसाब से, पीछे बम्बू डाल बेटे चीख में अलाब। अरे कौन है ना वो कुत्ते के जैसा ओट ले रहा? तो इसी बीच हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। क्या आप भी फॉल्ट मेकर के हेटर हैं? हाँ। अरे वाह, क्या आप भी टीवी HD WD के 30 साउंड इफेक्ट्स पे और उनके जोक्स पे लोट के हंसते हैं? हाँ। अच्छा, आपको भी टाइप्स वर्सेस और बी लाइक के वीडियोस पसंद है? आप भाई हाँ। अरे वाह, आप भी हैदराबादी कॉमेडी लिखा हो तो ही देखते हैं वीडियोस? अरे आप भाई यार। अरे वाह, मुबारक हो, आपके पास मेरे लिए आपके लिए बेहतरीन प्रोडक्ट आई है। तो ब्रेक के बाद आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है। क्या नाम बोला था? न्यूज उड़ाने वाली फ्यूज में, फ्यूज उड़ाने वाली न्यूज में। यही वो आदमी है जो खुद पौड़ा ना खा के दूसरों को पौड़ा ना खाए बोलता है। खोल के दिखा रहा आटे की बॉडी, बखर को तू दे प्रोटीन का डब्बा दे। यही वो आदमी है जो कंटेंट नहीं मिलने पर PUBG गेम प्ले डालता है। यही वो आदमी है जो ऑफेंड नको हो बोल के खुद पब्लिक से ऑफेंड होकर रैप में माँ बहन कर देता है। माँ बोले पैंट खोल के सामने, छोटा मसला जाके फंसता जींस के जिप की गैप में। करे गुलगुले रो ना आ रहा तेको, हाँ नीचे कमेंट मारना दिल भर रहा। तो गौर से देखा इस इंसान को। अरे क्या गौर से देख रहा है? जब तक गौर से देख रहा ना। अरे अच्छा करा आप टोकली, आपको पॉइंट नहीं आ रहे थे। क्या पॉइंट ना यार थे? पॉइंट तो बहुत है रे, लेकिन बोले तो ऑफेंड आ जाते, समझा? चल भागा। तो देवी और सज्जनों, आप सभी का समय समाप्त होता है यहीं पर। तो सेफ रहे, सतर्क रहे और फॉल्ट मेकर को हेट न करो, हम लोग को भी हेट न करो। वो हम लोग कुछ नया ट्राई करें भाई, वो बासी हैदराबादी कॉमेडी वीडियोस को छोड़कर। तो हम लोग को सपोर्ट करो, जला लो नको, फॉल्ट मेकर के फैना कमेंटा नको करो। और मेरी ओवर एक्टिंग को लाइट लो, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। चलो राइट नहीं भाई, वो होना मुझे कट करे तो कहीं को बोल तो बशार भाई आधे से ज़्यादा वीडियोस में भाई बोले बिना कट कर रखते, तो इसीलिए चलो राइट बाय। और वो कमेंटों में गालियां क्या दे रहा है? गालियां देना तेरे को चाहता समझ रहा। सुन रहे पट्टे ना लिखे, मोहब्बत से बोल रहा हूँ, आप जेरे नाक के बाल हैं, कॉल पे रेट बोलो आपके घंटे के हिसाब से, पीछे बम्बू डालता हूँ बेटे चीख में अलाब।